आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल के दर्शकों को ईद और परशुराम जयंती की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। बढ़ते प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। कोरोना काल में लॉकडाउन के कारण 2 साल के अंतराल बाद इस बार ईद का त्योहार बड़े विशेष खुशी लेकर आया। 2 साल बाद मुस्लिम लोगों ने ईद उल फितर की नमाज ईदगाह में अदा की। कोरोना के चलते 2 साल ईद की नमाज नहीं हो सकी। लोगों ने घरों में नमाज अदा की थी। इस बार नमाज ईदगाह में अदा की गई। उसको लेकर लोगों में काफी उत्साह था। बच्चे भी नए कपड़े पहनकर ईदगाह आए। मुख्य नमाज केसरगंज स्थित ईदगाह में हुई। शहर काजी मौलाना तौसीफ अहमद सिद्दीकी ने नमाज अदा करवाई। ईदगाह परिसर नमाजियों से पूरा भरा हुआ था। इसके बाद ईदगाह के बाहर भी गोल चक्कर के आसपास बड़ी संख्या में नमाजी मौजूद थे। اللهم انصر من نصر دين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واخذل من خذل دين محمد. صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام. अबे यार सही है अभी करेंगे। देख रहे हैं आप देखें तो यहाँ पर दरगाह कमेटी की ओर से भी स्वागत का बैनर है वो लगाया तो ईद की मुबारकबाद दे दूं। बहुत है तमाम देशवासियों को, प्रदेशवासियों को ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है, शुक्र है कि हम 2 साल बाद वापस से उस खुशगवार माहौल में इकट्ठे हुए हैं जो हमारे मुल्क की गंगा जमनी तहजीब है। वापस से सबको खुशियों के साथ अपने अपने त्यौहार मनाने का मौका मिला है। ये अल्लाह ताला का एहसान है। इतनी बड़ी वबा के दौर से हम लोग गुजरे हैं, लेकिन आज आप ये जो नज़ारा देख रहे हैं ये उन लोगों को मुंह तोड़ जवाब है जो मुल्क के दुश्मन है, जो अमन के दुश्मन है, कि हम लोग किस हालात में, किस माहौल में इस मुल्क में वर्षों से, हजारों सालों से रह रहे हैं। हमारे एक माह के पवित्र रमजान के माह के बाद आज ईद मुबारक, ईद उल फितर के अवसर पर हमेशा की तरह कांग्रेस कमेटी की ओर से यहाँ ईदगाह के बाहर ईद मुबारक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम में हमारे शहर कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष विजय जैन जी, प्रदेश कांग्रेस की उपाध्यक्ष और पूर्व मंत्री विजय जैन, नसीम अख्तर जी के नेतृत्व में अजमेर के तमाम कांग्रेस जनों ने, अग्रिम संगठनों के पदाधिकारी, कार्यकर्ताओं ने, पार्षदों ने यहाँ आकर नमाज पढ़ने आए सभी मुस्लिम भाइयों को ईद की मुबारकबाद दी। और हम सब इस मुबारक मौके पर यही कामना करते हैं, यही दुआ करते हैं कि जो कुछ सांप्रदायिक ताकतें इस देश में भाईचारा खत्म करना चाहती है, भाई को भाई से लड़ाना चाहती है, ईद के लिए प्रॉपर अच्छे तरीके से जाब्ता लगाया गया था। अभी ईदगाह से, जो केसरगंज पे ईदगाह है, वहाँ से नमाज ओवर हुई और अच्छे तरीके से, काफ़ी ठीक तरीके से लोग डिस्पर्स हो गए हैं। तो काफ़ी अच्छे से इंतज़ाम थे, ड्रोन के थ्रू और पुलिस जाब्ता नाकाओं पे मौजूद था। अच्छे तरीके से ईद का त्यौहार मनाया गया। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के जन्म दिवस के अवसर पर जवाहर फाउंडेशन एवं महात्मा गांधी जीवन दर्शन समिति अजमेर द्वारा जरूरतमंदों को लोगों को फूड पैकेट वितरित किए गए। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के जन्म दिवस के अवसर पर महात्मा गांधी की जीवन दर्शन समिति अजमेर और जवाहर फाउंडेशन के संयुक्त तत्वाधान में
आज सुबह गौशाला में गायों को चारा और गुड़ खिलाया गया। इसी क्रम में गरीब और जरूरतमंद लोगों को 250 रुपये से ज्यादा खाने के पैकेट वितरित किए गए। जानकारी देते हुए पूर्व विधायक और महात्मा गांधी जीवन दर्शन समिति के श्री गोपाल बाहेती ने बताया कि सुबह के मुख्यमंत्री के जन्म दिवस अवसर पर संपूर्ण राजस्थान में जगह जगह रक्तदान शिविर आयोजित किए गए। देश में ईद मनाई जा रही है, तो सबसे पहले मैं हमारे मुस्लिम भाइयों को ईद मुबारक देता हूँ और परशुराम जयंती के अवसर पर सभी विप्र बंधुओं को मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई। आज सुबह संयोग है कि राजस्थान के मुख्यमंत्री आदरणीय अशोक गहलोत जी का बर्थडे है। इस अवसर पर हमने आज यहाँ पर सुबह गायों को चारा डालकर, गुड़ डालकर और अभी हम करीब 250-300 ज़रूरतमंदों को फूड पैकेट बांटेंगे, जिसमें जवाहर फाउंडेशन का योगदान है। और इस अवसर के ऊपर मुख्यमंत्री गांधीवादी नेता जननायक माननीय श्री अशोक गहलोत जी का आज जन्मदिन है। माननीय अशोक गहलोत जी का एक संकल्प है कि कोई भूखा न सोए। इस कार्यक्रम के तहत आज जवाहर फाउंडेशन एवं महात्मा गांधी जीवन दर्शन समिति द्वारा जरूरतमंदों को 500 फूड पैकेट गांधीवादी नेता डॉक्टर श्री गोपाल बाहेती जी के नेतृत्व में बांटे गए और उनकी दीर्घायु की कामना की गई। शिव कुमार बंसल, प्रभारी जवाहर फाउंडेशन। 1951 को जन्मे राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का 71वां जन्म दिवस संपूर्ण राजस्थान में सेवा के रूप में मनाया जा रहा है। अजमेर के ओबीसी कांग्रेस प्रकोष्ठ की ओर से पक्षियों को दाना पानी और गायों को चारा खिलाया गया। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का जन्म दिवस संपूर्ण राजस्थान में सेवा के रूप में मनाया जा रहा है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के जन्म दिवस पर राजस्थान के गांव-गांव, ढाणी-ढाणी में कांग्रेस कार्यकर्ताओं में एक अलग ही जोश नजर आ रहा है। जानकारी देते हुए कांग्रेस के महेश चौहान ने बताया कि अजमेर कांग्रेस ओबीसी प्रकोष्ठ की ओर से गौशाला में गायों को चारे का वितरण किया गया और बजरंगगढ़ पर पक्षियों के दाने का वितरण किया गया। हाँ सर, आज क्या प्रोग्राम किया? आज हमारे लोकप्रिय मुख्यमंत्री जी अशोक गहलोत जी का जन्मदिन है। हम आज संपूर्ण राजस्थान के अंदर कल्याणकारी मुख्यमंत्री जी के लिए कोई ब्लड कैंप लगा रहा है, कोई गौशाला में चारा डलवा रहा है, कोई खाना वितरण करवा रहे हैं। मैं अजमेर ओबीसी कांग्रेस की तरफ से आज डाकघर के फिलटेली स्टॉक में करीब 7 लाख का गबन का मामला सामने आया। अजमेर के प्रधान डाकघर के फिलटेली स्टॉक में करीब 7 लाख रुपए का गबन का मामला सामने आया। इसका खुलासा हाफ ईयरली इंस्पेक्शन में हुआ। अब जब प्रधान डाकघर के सीनियर पोस्टमास्टर ने इस संबंध में सीनियर पोस्टमास्टर प्रधान डाकघर अजमेर इन्होंने एक मुकदमा दर्ज कराया कि इनके वार्षिक निरीक्षण के दौरान डाक फैटिलिटी टिकट, डाक टिकट का हिसाब नहीं मिला। उसमें 6,98,019 रुपये के टिकटों का मिलान नहीं हुआ। इस संबंध में इन्होंने एक मुकदमा दर्ज कराया। शिव और विष्णु के अवतार भगवान परशुराम के जन्म उत्सव पर अजमेर जिले के मसूदा और विजयनगर कस्बे में धूमधाम से शोभा यात्रा निकाली गई। परशुराम के जन्म उत्सव के अवसर पर संपूर्ण जिले में विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं।
भगवान परशुराम की जी, जय भगवान परशुराम की। आज अक्षय तृतीया, भगवान परशुराम जी का जन्मोत्सव हम सभी ब्राह्मण सकल समाज मना रहे हैं और इस उत्सव में हमने एक बड़ी विशाल वाहन रैली का आयोजन किया है जो विभिन्न मार्गों से होती हुई परशुराम सर्किल पहुंचेगी। आज सारे ब्राह्मण में उत्साह है, सभी विप्र एकजुट हैं। अजमेर संभाग के सबसे बड़े अस्पताल में वाहन पार्किंग की असुविधा को लेकर मरीज के परिजन परेशान। सबसे बड़े अस्पताल में वाहन पार्किंग की असुविधा को देखकर मरीज के परिजन परेशान। अजमेर शहर का संभाग का सबसे बड़ा अस्पताल है JLN हॉस्पिटल और इसके दोनों द्वार खुले हुए हैं, लेकिन जब आपातकालीन स्थिति होती है, गाड़ियां आती है, तो निश्चित रूप से वहाँ जो पार्किंग की व्यवस्था है वो असुचारू रूप से की हुई है। इस पर कौन ध्यान देगा? प्रशासन का काम है या JLN हॉस्पिटल के प्रशासनिक अधिकारियों का काम है कि उसको सुचारू रूप से करें, ताकि जो एम्बुलेंस आती है, कई बार तो ऐसी स्थिति हो जाती है। ऑनलाइन ठगी की वारदात लगातार बढ़ती जा रही है। अजमेर में सिविल लाइंस थाने में रोडवेज कर्मचारी के साथ 72,000 रुपए की ऑनलाइन ठगी का मामला सामने आया। फाइसागर रोड निवासी विजेंद्र कुमार माली के साथ ठगों द्वारा दवाई बेचने के नाम पर 72,000 रुपए की ऑनलाइन ठगी की वारदात को अंजाम दिया गया। जानकारी देते हुए सिविल लाइन थाने के SI राम सिंह ने बताया कि रोडवेज कर्मचारी फाइसागर रोड निवासी विजेंद्र कुमार माली ने शिकायत देकर बताया कि पीड़ित के अंजाम न। एक विजेंद्र कुमार माली है जो रोडवेज में कर्मचारी है, उसके पास कोई फ़ोन आया जो दवाई मंगाता है, तो उसने एड्रेस के लिए फ़ोन आया था कि आपका एड्रेस अपडेट करो और 3 रुपये अपडेट करो। तो इन्होंने 3 रुपये अपडेट किए, तो उसके बाद उनसे खाते से 50,000 रुपये एक और 5,924 रुपये एक तो ठगी करी गई है अज्ञात व्यक्ति द्वारा। सर किन धाराओं में मुकदमा दर्ज हुआ और ये है कहाँ का रहने वाला? 420 IPC में दर्ज हुआ है और रहने वाला फाइसागर रोड का है, ये रोडवेज में कर्मचारी। कौन से बैंक में इसका खाता? ICICI बैंक और PNB बैंक। टोटल कितने निकले पैसे? तो 50,000 एक है, 5,924 रुपये। टोटल कितना है? 72,000 रुपये। ठीक है, आपका नाम होता? राम सिंह SI थाना सिविल लाइन अजमेर। पुष्कर के बासेली गांव निवासी नीरज टेलर ने सिविल लाइंस थाने में रोडवेज बस से सोने चांदी के आभूषण चोरी होने का मुकदमा दर्ज करवाया। निवासी नीरज टेलर ने सिविल लाइन थाने में रोडवेज बस में से सोने के आभूषण चोरी होने का मुकदमा दर्ज कराया। सिविल लाइन थाना पुलिस ने पीड़ित की शिकायत के आधार पर मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी। क्या मामला है और किसने दर्ज कराया? ये बांसेली पुष्कर निवासी नीरज टेलर है, जिसने बताया कि मैं सिक्कर से मेरी भाभी के साथ आ रहा था, तो बस रोडवेज बस स्टैंड पे उतरा, वहाँ से पिछांगण जाने वाली बस में बैठा था ये। तो ये बता रहा है कि मेरा बस की डिग्गी में से किसी ने जेवरात वगैरह निकाल लिए बैग में से। किस तरीके का सामान बता रहा है? जेवरात बता रहा है। कोई कैश वगैरह? जेवरात है जिसमें मुकदमा दर्ज कर लिया गया, FIR और 33,000 साढ़े 3 तोला सोना बता रहा है और कुछ चांदी के आइटम दूसरे। कैश में? 5 जेवर, कैश कुछ भी नहीं। चोरी कैसे हो गया था? बैग में से हुआ कि एक तफ्तीश जारी, कहाँ हुआ कैसे हुआ ये तो अनुसंधान के दौरान पता चला। राम सिंह SI थाना सिविल लाइन अजमेर। किन धाराओं में मुकदमा चोरी? 380। से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी YouTube न्यूज चैनल को भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा, तब तक के लिए इजाजत।